सो हेलो गाइज एंड वेलकम टू टेक्नो हाउस चैनल। और आज इस वीडियो में मैं आपको पेटीएम का एक फ्री प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग करूंगा और इसका रिव्यू करने जा रहा हूं। तो पेटीएम से एक ऑर्डर किया था मैंने एक्सटर्नल कोड, जो कि मुझे डिलीवर हो चुका है। और आज इस वीडियो में मैं आपको उसका अनबॉक्सिंग करूंगा और ये फ्री प्रोडक्ट कैसा है उसको भी रिव्यू कर दूंगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसको मैं पहले खोल लेता हूँ। तो ये जो प्रोडक्ट है इसका एक्चुअल प्राइस है 199, बट ये फर्स्ट टाइम लकी कोड को यूज़ करके मैं इसे 100% फ्री में लाया हूँ। यहाँ पर शिपिंग फ्री भी कुछ नहीं लगता। तो इसे देख सकते हैं, ये इसे मैं ओपन कर चुका हूँ। तो ये तो इसका पैकिंग उतना भी अच्छा नहीं है। ऑनेस्टली बोलूँ तो ये पिक्चर में जितना बड़ा दिख रहा था इससे बहुत छोटा है। ये मेरा ये जो सीजर है उसका साइज से थोड़ा बड़ा है। तो इसे मैं अभी खोल लेता हूँ, देखते हैं अंदर क्या है। टूटा फूटा नहीं है। तो ये रहा प्रोडक्ट, बहुत छोटा है, मेरा उंगली से थोड़ा बड़ा है ये, अगर मैं इसे मापूं तो ये, लेकिन अच्छा है। इसका तो वायर जो मिलता है ये लंबा वायर है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये देखिए कितना छोटा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। यहाँ पर तो 2 3 8 आपको प्लग मिल जाएंगे, लेकिन अच्छा है, फ्री में मिल रहा है। तो फ्री में मिल रहा है तो बहुत अच्छा है। तो इसे मैं अभी खोल लेता हूँ और इससे कनेक्ट करके देखता हूँ कि वर्क करता है या नहीं। वायर भी थोड़ा ठीक ठाक है। पीछे वाला जो रेड दिख रहा है ये फ्यूज है उसमें, और एक एक्स्ट्रा फ्यूज यहाँ पर, ये तार यहाँ भी दिया हुआ है, आप यहाँ से नहीं दिख रहा होगा, एक्स्ट्रा फ्यूज भी यहाँ पर दिया है। तो ये पेटीएम से आप ऑर्डर कर सकते हैं और फर्स्ट टाइम लकी कोड को यूज़ करके बिल्कुल फ्री में ये आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं कनेक्ट कर लेता हूँ, देखते हैं ये वर्क करता है या नहीं। तो देख सकते हैं ये वर्क कर रहा है। तो आप भी जाइए, ये प्रोडक्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके प्रोडक्ट को बिल्कुल फ्री में ले आइए। या इसी तरह का एक्सटर्नल कोड जो मिलता है ये बिल्कुल फ्री अभी पेटीएम में मिल रहा है। आप जाके फास्ट टाइम लकी को यूज़ कर सकते हैं, या फास्ट एजी मॉल, जो कि और एक प्रोमो कोड आया है जो कि आपको फास्ट ऑर्डर में 2 प्रोडक्ट फ्री में मिलेगा। अगर आप फास्ट टाइम लकी यूज़ करेंगे उसके तहत फास्ट एजी मॉल 2 प्रोडक्ट आपको फ्री में मिल जाएगा। इसके लिए मैंने वीडियो बनाया है, जो 2 प्रोडक्ट मिलेगा इसके लिए भी मैंने वीडियो बनाया है। वीडियो का लिंक मैंने ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसमें जाके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको दिखा दिया है प्रोडक्ट और उसका रिव्यू भी आपके सामने कर लिया है। तो प्रोडक्ट अच्छा लगा है तो खरीदने को नहीं भूलना, और नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है। अलविदा दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक देखते रहिए टेक्नो हाउस चैनल को।